Wish you all good luck, happy traveling. This is our day 3 checking out from our hotel. अब हम जा रहे हैं हेलोंग. दिव्या लगेज बॉय के साथ आ रही है और मैं चेकआउट की फॉर्मेलिटीज़ कर रही हूँ. I think she's here. Let me see. Yeah, I can see her coming. Yeah. Day 3. Good morning. I hate early mornings when on a holiday. यही रिवाज है, सब अपना अपना आके बैठो, चाय पियो. जेनेसिस क्रूज है और दे वो 3 पिकअप पॉइंट्स जहाँ से पिक करेंगे बिकॉज इट्स अ ग्रुप टूर. तो जो मैंने चूज़ किया था गूगल मैप में डिस्टेंस देखे वो मार्वेलस होटल था जो हमारे होटल से काफ़ी पास में था. तो वी वॉक देना यार, तो आई थिंक मेरे को था 4 मिनट. तो बेसिकली अब आगे क्या रहेगा, जेनेसिस अपेरेंटली इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट क्रूज जो हम ले रहे हैं. उसका जो भी डिटेल है हम आपको आप आगे टाइम टू टाइम बता देंगे. It's what's that casino area? Genting and Kuala Lumpur. Oh, yeah. Genting very cool, huh? Very nice cool. Yeah. तो रिसर्च जो है निकिता ने बहुत अलग अलग वेबसाइट से किया. हमने कौन सी वेबसाइट से लिया टिकट इसकी? ये एक वॉशरूम ब्रेक है और कुछ समझ नहीं आया. निकिता ने 4 कोक ले लिए. कितने की पड़ी है 4 कोक अभी? 60,000 की 4 पड़ी हैं. बे पर क्रूज पे चीज़ें महंगी है. अपेरेंटली मैंने पढ़ा कि सोडा ही 40,000 का मिल रहा है. सो या दैट सूट्स यू. हमने यहीं से ले लिया. और अगर आप 8 सीटर हो, 6 सीटर हो, 2 सीटर हो, गाड़ी रुकती है यहाँ पर. और ये पर्ल शोरूम है हेलोंग बे का जहाँ पे आपको पर्ल फार्मिंग सिखाई जाती है. इसी पर्ल्स के लेजेंड बहुत है हिंदुज़म में, ग्रीक में, इस्लाम में. इसीलिए कहीं ना कहीं डेकोरेशन में हमेशा यूज़ हुआ है. टीयर्स ऑफ गॉड कहा जाता है. तो आप देख सकते हो. आई विल टेक यू अराउंड. डालते हैं अंदर. हमें अपने ड्राइवर भैया बस याद नहीं हो रही है बट हमें अपने ग्रुप मेट्स दिख गए सारे. सो यस, बस स्पॉटेड. सो हेलोंग बे का सीन ये है कि आप यहाँ आते हो, अपने क्रूज लोग यहाँ भी पे कर रहे हैं, आप यहाँ भी कर सकते हो. हमने अपने लिए पिकअप लिया था, जो गाड़ी ने हमें पिक किया है यहाँ लाई है. आपके पास ऑप्शन है, आप वो भी अवॉइड कर सकते हो तो आपका फेयर और कम हो जाता है. निकिता आफ्टर अ लॉट ऑफ रिसर्च हैज़ गॉट दिस डील फॉर अराउंड 33 to 35K INR. ये बहुत सारे परमिटेशन कॉम्बिनेशन और रिसर्च के बाद किया गया है. viator.com से किया है इसने ये बुक. तो आप यहाँ आते हो, 12 बजे का टाइम है, अभी 11:20 हो रहे हैं. 1 dinner, 2 lunch, pick up from the hotel, drop to the city Hanoi, which is pretty far. सब कुछ included है और कुछ एक्टिविटीज भी included है. या की तैयारी शुरू हो गई है. एक छोटी बोट में बिठाकर हमको लेके जाएंगे सामने. एंड देखिए, अपनी सुरक्षा सबसे वाइटल है. स्ट्रेट हमको खाने को ले आए हैं लंच पे. एंड वी हैव अ थैंक यू. How cool is this? Basically, awesome. यहाँ से बाहर जाने का मन ना हो मत जाओ, जाना है जाओ. बट दिस इज़ द व्यू एंड आवर शिप विल जस्ट कीप मूविंग द होल नाइट. आई थिंक रात को थोड़ी देर के लिए रुकेगी. वो सो चुकी है बिकॉज दैट्स व्हाट शी वांटेड टू डू. तो हम फिर से ही स्मॉल बोट पे बैठ चुके हैं. टैनिंग डे 3 पे हो चुकी है. हम शिप पे तो हम अच्छे
है तुम्हें? अब वो जा रही है। गुड मॉर्निंग फ्रॉम हालोंग बे। अभी हम सुबह उठ गए थे सनराइज देखने के लिए। काफी शक्लें हो रही है। अभी पीछे सनराइज हो रहा है। Guys, I think this is the loveliest thing. पीछे देखियो। Our bags are packed, we're ready और बस हम निकल रहे हैं वापस हनोई के लिए। Another 30 minutes we'll be out from here. और काफ़ी सही एक्सपीरियंस था क्रूज़ का ना। एक्चुअली लोगों का डिफरेंट ओपिनियंस है, तो अगर आपको एक डिफरेंट एक्सपीरियंस चाहिए सो इट इज़ अ मस्ट। कायाकिंग थी इसमें, केव्स के अंदर गए थे, ब्रेकफास्ट था, डिनर था, लंच 1 लंच 2, बहुत कुछ था, स्नैक्स भी था, सुबह ताइची थी, सनराइज एंड एक्चुअली इट वाज अ पीसफुल स्लीप। एब्सोल्युटली। और एक चीज़ बोलूँगी, अगर आप स्पेशली इंडिया से आ रहे हो, हम लोग को ये एक्सपीरियंस नहीं मिलता है वहाँ पर। सो फॉर सम 35 के एक रात 2 दिन सारा मील ये एक्सपीरियंस एंड फॉर 2 पीपल इट्स टोटली वर्थ इट। आप उठते पानी में हो, पहाड़ सामने है, आप सोते वैसे हो, इट्स ब्यूटीफुल, अमेजिंग। सो Nikita gets a thumbs up. bye bye. Now that we are leaving from Halong, this is Divya and that's Mr. KB from Malaysia. Our friends from the cruise and he has something really amazing to say. Oh, wish you all good luck, happy traveling, enjoy your time. And follow also sisterscorner.india. Follow the sisters. Corner. India. India. Okay. Yes. All right. Yeah. So going back to Hanoi और ये है, और हमने फर्स्ट बेंचर्स की तरह सबसे आगे की सीट ले ली है। हम एक्चुअली सबसे लेट थे क्योंकि हम ऊपर फोटोशूट में बिजी थे। जब हम नीचे आए तो पता चला सब बैठ चुके हैं और 2 इंडियंस की तलाश थी, वो हम दोनों को।